जेडेक्स सिरप का उपयोग मुख्य रूप से खांसी और जुकाम के इलाज के लिए किया जाता है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फन, क्लोरफेनिरामाइन और फेनिलेफ्राइन जैसे सक्रिय तत्व होते हैं जो निम्नलिखित समस्याओं में मदद करते हैं। जेडेक्स सिरप के उपयोग। प्लीज उपयोग जानने से पहले वीडियो को एक लाइक जरूर करें। 1. सूखी खांसी, ड्राई कॉफ। 2. एलर्जी या सर्दी के कारण खांसी। 3. नाक बंद होना या बहना। 4. गले में खराश और जलन। 5. हल्का बुखार और छींक आना।